दोस्तों अक्सर हम सुबह जल्दी उठने के लिए अलार्म लगा देते हैं, लेकिन फिर होता क्या है कि मोबाइल के अलार्म को बंद करके वापस सो जाते हैं। लोगों की इस आदत को देखते हुए एक ऐसा गैजेट बनाया गया है जिसमें आपको सबसे पहले अलार्म सेट करना होगा। तो जिस टाइम पर अलार्म बजने वाली होगी उससे ठीक 5 मिनट पहले ये गैजेट अपने आप को आपके रूम में कहीं जाकर छुपा लेगा। उसके बाद में जोर जोर से अलार्म बजना शुरू कर देगा और ये गैजेट आपको मजबूर कर देगा कि आप सुबह जल्दी उठो और इस गैजेट को ढूंढ कर अलार्म बंद कर दो। अगर आप अलार्म बंद नहीं करते हैं तो ये आपको परेशान कर देगा। क्या आपको ऐसा गैजेट चाहिए? कमेंट करके जरूर बताना। नहीं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।